साई शंकर, यस सर। आज हम पढ़ेंगे एटी साउंड एंड ए एन साउंड। यस सर। तो पहले शुरू करते हैं। यस सर। तो एटी साउंड को क्या बोलते हैं? 80 साउंड को बोलते हैं 8। वेरी गुड। ए एन साउंड को क्या बोलते हैं? ऑन। वेरी गुड। अभी पढ़ो, यहाँ से शुरू करो। BAT बैट। हाँ, FAT फैट। वेरी गुड। MAT मैट। हाँ, PAT पैट। वेरी गुड, RAT रेट। वेरी गुड। ए एन साउंड को क्या बोलते हैं? ऑन। और जोर से। ऑन। पढ़ो। एफ एन। FAN फैन। CAN सैन। सी ए एन। सी का साउंड क्या होता है? क्या? क। क। सी का साउंड क। क। তাহলে सी ए एन। कैन। CAN कैन। MAN मैन। PAN पैन। VAN भैन। वेरी गुड।